हेलो गाइस, कम टू माय न्यू ब्लॉग। आप सभी को सबसे पहले राधे राधे। तो हम लोग अभी आ चुके हैं जोगिया मार्केट में और अभी कुछ लेने के लिए आ रहे हैं। कहाँ ले रहा है रे? इधर। तो अभी घर जाएंगे और इसको लाइट लेना है, इसको देख सकते हैं। तो ले सकता है, इसका औकात है लेने। एक ट्रक का लाइट है और साला बाइक में लगाने के लिए ले रहा है।